हेलो दोस्तों, ये लगा रहे हैं जिमनी के अंदर कंपोनेंट लगा रहे हैं JBL के, और दिखाते हैं आपको इनकी फिटिंग। ये इनके पुराने वाले हैं और ये लगाएंगे अब नए। हेलो दोस्तों, जैसे कि लगा दिए हमने जिमनी के अंदर स्पीकर, ये लगा दिए हमने कंपोनेंट। चलाना एक बार भाई। ये ट्यूटर यहाँ पे प्लेस करें हमने इनके, ये यहाँ पे 2 ट्यूटर, और ये इनके चलाना एक बार भाई।